तो गाइस जब बात हो गेमिंग की तो भाई आपके जहन में दो चीज़ें मेन आती हैं कि आपका सीपीयू कौन सा होना चाहिए और आपका जीपीयू कौन सा होना चाहिए। मेरे ख्याल में जो मौजूदा चीज़ें चल रही हो आपके जहन में वो होनी चाहिए, क्योंकि आने वाले टाइम में क्या अपग्रेडेशन होगी आपको वो देखनी चलनी चाहिए, और साथ में आपके मौजूदा बजट को देखना चाहिए, और तीसरी चीज़ जो सी है कि आपके जो गेम्स है वो रन करने चाहिए एट स्मूथ और अच्छे एफपीएस पे, और आपका बोटल लैग पीसी ना हो, ना तो आपका जीपीयू ज़्यादा एडवांस हो और ना आपका सीपीयू ज़्यादा एडवांस हो, क्योंकि मेरे साथ ये चीज़ हो चुकी है। तो इस बिल्ड में मैं कवर करूँगा 25K के अंडर एक पीसी बिल्ड करूँगा जिसके ऊपर आप एटलीस्ट 1080p 60 एफपीएस पे गेमिंग कर लेंगे, और जिसमें एफपीएस की रेशो फ्लैक्चुएट भी हो सके, मिनिमम भी बताएंगे और मैक्सिमम भी बताऊंगा, और मैं उसका आपको बेंचमार्क्स भी दूंगा इस वीडियो के एंड पे। तो इस वीडियो में जो बेसिकली हम बिल्ड करने जा रहे हैं i3 की सेकेंड जनरेशन पे, और ये बेसिकली सिर्फ गेमिंग के लिए हो रहा है, और अगर आपको यूट्यूब के लिए चाहिए तो जस्ट ये रिकॉर्ड हो जाएगा, स्ट्रीम अच्छे से नहीं कर पाएगा, क्योंकि स्ट्रीमिंग के लिए और गेमिंग के लिए आपको ज़्यादा हैवी चाहिए, बट जो मेन चीज़ है आपका काम चल जाएगा गेमिंग के लिए 1080p पे 60 एफपीएस मोस्टली गेम्स, और कुछ यानी कि एटलीस्ट 30+ तो आपको एफपीएस दे देंगे गेम्स जो कि लेटेस्ट हैं। और अभी बात करते हैं भाई, हमारा जो प्रोसेसर है वो i3 है 3240 सेकेंड जनरेशन के साथ, और रैम है हमारी 8GB। मदरबोर्ड है हमारा LGA 1155 सॉकेट के साथ, जो कि एटलीस्ट थर्ड जनरेशन तक सपोर्ट करता है, और HDD 250GB हम इसके अंदर यूज़ करेंगे इस बिल्ड के अंदर। और जो हम GPU यूज़ करने वाले हैं वो है RX 560। RX 560 मौजूदा प्राइस जो चल रही है 10,000, और अगर आप 570 लें तो 14,000 तक चल जाएगा। उसमें कुछ बिट्रेट और वो थोड़ा सा हैवी चल जाएगा, और उसके साथ आपका बोटल नेक काफ़ी आएगा, पर 560 से आपका बोटल नेक जो है मोस्टली आपका नहीं आएगा। जो पावर सप्लाई इसके अंदर हम यूज़ करेंगे वो है तकरीबन 500 वाट, तकरीबन आपको 500 से 550 के जो वाट की सप्लाई होगी 2500 के अंदर मिल जाएगी। जीपीयू आप अप्रोक्सीमेटली 10,000 से मान के चलें। HDD आपकी 1300, मदरबोर्ड 3000, और रैम आपका जो 8GB है 4500, और आपका प्रोसेसर i3 जो है वो 2500 रुपीज़ में। तो ये टोटली बिल्ड कंप्लीट होती है 23,800 रुपीज़ में, जो मेरे पास अभी जो मैंने रेट्स कंफर्म किए हैं। तो इसके अंदर आपको बोटल नेक नहीं देखने को मिलेगा, आपका जो गेम्स के फ्रेम रेट्स होंगे और उसका बेंचमार्क होगा वो मैं आपको स्क्रीन पे बता देता हूँ, तो आप वो देख लें। बट उससे पहले आपको जो कुछ प्रोडक्ट्स की जो मैंने प्राइस दी है, अब आपकी जो मार्केट के हिसाब से आपकी प्राइस रेंज होगी, और अकॉर्डिंग टू प्रोडक्ट कंडीशन इसमें मैंने कैबिनेट ऐड नहीं किया। 23,800 रुपीज़ में मैंने बिल्ड कंप्लीट कर दी है। वैसे मैंने 25K में बिल्ड बनाई है ये वाली, और इसके अंदर आप अपना मैक्सिमम जो भी आपका कैबिनेट होगा नॉर्मल सा 2,000 से 3,000 रुपीज़ में मिल जाएगा। मैं कहूँगा आप 4,000 से 5,000 में लें, आपको कुछ RGB वाला भी मिल सकता है। तो ये टोटल बिल 25,000 में मिलती है, यानी कि i3 जो प्रोसेसर है वो है वो आपको जो मैंने रेट लिया है ये मैंने अली एक्सप्रेस से रेट उठाया है। और अगर आपको अली एक्सप्रेस से मंगवाने में कोई इशू आता है तो आप याद करें बशीर भाई को, वो आपको प्रोडक्ट्स आपके मंगवा कर देंगे, बट शर्त ये है कि आपका जो ऑर्डर है वो $10 से आप हो, वो आपको प्रोडक्ट डिलीवर करेंगे आपकी 2 से 3 या 4 वीक्स में मैक्सिमम। आपको 40 डेज़ या 50 डेज़ की टेंशन नहीं लेनी, वो आपको इशू सॉल्व करके देंगे। और जो मैंने मदरबोर्ड, रैम और HDD हार्ड का और GPU का रेट लिया मैंने ऑफलाइन मार्केट से लिया है। सिर्फ एक प्रोसेसर का मैंने ऑनलाइन लिया, बाकी सारे मैंने ऑफलाइन लिए। तो 25K के अंदर आपको ये तमाम प्रोडक्ट्स मिल जाएंगी, और ये बिल्ड आपकी कंप्लीट हो जाएगी i3 सेकेंड जनरेशन के साथ, 4GB ग्राफिक्स कार्ड के साथ, 550 वाट पावर सप्लाई के साथ, और 250 HDD हार्ड के साथ। 23,000 मैंने ये कंप्लीट की। अगर आपको सेम प्राइस में मिल जाती है तो आप इसके अंदर एक SSD ऐड कर लें, ताकि आपका जो बूट टाइम है वो काफ़ी अच्छा हो जाएगा, और आपकी जो गेम लोड टाइम होगा वो भी काफ़ी अच्छा हो जाएगा। तो डेट्स ऑल, ये थी हमारी 25K में बिल्ड, जो कि आप 1080p 60 fps पे गेमिंग करा देगी तकरीबन। और ये था हमारा आज का बिल्ड। तो अभी आपको मैं बेंचमार्क चेक करवाता हूँ। तो या दिस इज़ आवर 25K बिल्ड। सो सी यू इन नेक्स्ट वीडियो विद अनदर बिल्ड। हम आने वाले दिनों में कुछ और बिल्ड्स भी शेयर करेंगे, आप वो भी चेक कर सकते हो। ये मैंने बजट के ऊपर बनाया है, तो आप बजट के ऊपर देख लें, आपने करना अपना है, मैं जस्ट आपको बता सकता हूँ। सो या थैंक्स फॉर वॉचिंग, और वे आप बेंचमार्क्स देख लें। तो